Where the mind is without fear and the head is held high, where knowledge is free, where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls, where words come out from the depth of truth, where tireless striving stretches its arms towards perfection, where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit, where the mind is led forward by thee into ever-widening thought and action, into that heaven of freedom, my father, let my country awake. Wonderful lines written by, wait, can you tell me which famous personality had written these lines? Write down in the comment section, don't use Google. So hey, what is up everyone, I hope all of you are doing great. This is Rami Zaman. Aaj fir se main ek acche question ko lekar samne aaya hoon. To aaj ka question 3 parts mein divided hai. Start karte hain, question ko quickly ek bar dekh lete hain kya hai. So a typical conveyor belt used to transport luggage is shown in the figure. Strip of the conveyor belt is moving with a constant velocity V naught. So as you can see at the right, there is a conveyor belt which is moving at the speed V naught with a constant velocity. A stationary homogeneous sphere of radius r and mass m is gently placed on the conveyor belt. Assume coefficient of static and kinetic friction to be mu s and mu k respectively. Which of the following statements are correct? So first question, these are the options. Okay, so it will appear rotating clockwise if seen facing due north, anti-clockwise facing due north. Its linear speed relative to the ground as well as relative to the belt decreases. Its linear speed relative to the ground increases and relative to the belt decreases. चलिए देखते हैं कौन सा आंसर सही होता है. तो according to the question, इस साइड को इन लोगों ने east बोला है. देखो यहाँ पे towards the east. Okay, तो इस साइड को east बोला है, इस साइड west होगा, ये वाला north होगा, ये वाला south होगा. So with respect to ground, just तुम जब इसको प्लेस कर रहे हो बेल्ट के ऊपर, तो इसका तो कोई इनिशियल वेलोसिटी है नहीं, तो फ्रिक्शन लगना चालू हो जाएगा और वो काइनेटिक फ्रिक्शन होगा ऑफ कोर्स. तो धीरे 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 जब नो स्लिपिंग कंडीशन आ जाएगा, तो एक टाइम होगा जब इसका लीनियर वेलोसिटी ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वी हो जाएगा और ये घूमने भी लगेगा विद एन एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा. अब देखो नो स्लिपिंग कंडीशन में जस्ट कॉन्टैक्ट पॉइंट इन दोनों का सेम वेलोसिटी में रहना चाहिए. तो ये वाला वेलोसिटी वी नॉट है और ये वाला वेलोसिटी क्या होगा, सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी प्लस ओमेगा आर, राइट. सो ये वाला एक कंडीशन रहेगा नो स्लिपिंग का. सो जब भी मैं इसको प्लेस करूंगा, तो इस काइनेटिक फ्रिक्शन के लिए ये वाला स्फीयर एंटी क्लॉकवाइज घूमना चाहेगा. सो इट विल अपीयर दैट द स्फीयर इज ट्राइंग टू रोटेट इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन व्हाइल आई एम फेसिंग टुवर्ड्स द नॉर्थ. दिस इज मी एंड आई एम फेसिंग टुवर्ड्स द नॉर्थ. ओके, नेक्स्ट वन. सो दिस इज अ मल्टी ऑप्शन करेक्ट. तो देखो सेकेंड वाला ऑप्शन तो सही हो गया, सी और डी को चेक करना है यहाँ पे. नाउ लीनियर स्पीड ऑफ द स्फीयर विथ रिस्पेक्ट टू बेल्ट बिफोर क्या है, पहले तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में इसका कोई स्पीड था नहीं, तो बेल्ट के ऊपर बैठ के देखोगे तो जीरो माइनस वी नॉट, माइनस वी नॉट. और आफ्टर इसका स्पीड, मतलब जब वो नो स्लिपिंग कंडीशन में आ जाएगा, इट विल बी वी माइनस वी नॉट विच इज ओमेगा आर. ऑफकोर्स इट शुड बी लेस देन वी नॉट. सो ऑप्शन डी इज ऑल्सो करेक्ट. ऑप्शन डी यहाँ पे क्या है, इट्स लीनियर स्पीड रिलेटिव टू द ग्राउंड इंक्रीजेस. ऑफकोर्स काइनेटिक फ्रिक्शन के लिए उसका स्पीड बढ़ेगा, लेकिन अगर आप बेल्ट पे बैठकर देखोगे तो उसका लीनियर स्पीड धीरे धीरे घटेगा क्योंकि रिलेटिव नियर अबाउट रेस्ट में आना चाहता है. सो ऑप्शन बी एंड डी आर करेक्ट फॉर द फर्स्ट क्वेश्चन. अब सेकेंड क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, आफ्टर अ टाइम टी फ्रॉम द इंस्टेंट स्फीयर वॉज प्लेस्ड ऑन द बेल्ट इट स्टार्ट्स प्योर रोलिंग and moves with a velocity v relative to the ground. Which of the following are correct expressions for t and v? So I need to find out correct expressions for time and v when it starts pure rolling motion. ठीक है सर, बहुत बढ़िया. Before just मैं जब put कर रहा हूँ उसको, तो kinetic friction लगना चालू हो गया. अब जब pure rolling start करेगा, तो ये वाला हम लोगों का condition हो जाएगा. ये मैंने पहले ही discuss कर लिया था. अब देखो with respect to ground, क्या-क्या equations तुम लिख सकते हो. देखो इस center of mass का पहला तो कोई velocity था नहीं ground के respect में. जब प्योर रोलिंग स्टार्ट हो जाएगा तब स्पीड हो जाएगा v. सो एक इक्वेशन तो है v इक्वल्स टू जीरो प्लस एक्सेलरेशन टाइम्स t, वेयर द एक्सेलरेशन इज बीइंग क्रिएटेड बाय द काइनेटिक फ्रिक्शन. सो म्यू के एम जी बाई एम, दैट इज म्यू के जी टी. अब टॉर्क भी लगेगा क्योंकि इस फ्रिक्शन के लिए एक टॉर्क लगेगा एंटी क्लॉकवाइज, तो उसके लिए एक एंगुलर एक्सेलरेशन भी आएगा. तो टॉर्क कितना है, एफ के टाइम्स आर डिवाइडेड बाई आई, टू बाई फाइव एम आर स्क्वायर. सो अल्फा इक्वल्स टू फाइव बाई टू म्यू के जी बाई आर. तो इस एंगुलर एक्सेलरेशन की वजह से एंगुलर वेलोसिटी जीरो से ओमेगा हो जाएगा. सो ओमेगा इक्वल्स टू जीरो प्लस अल्फा टी, पर अल्फा इज दिस वन. तो एक और नो स्लिपिंग कंडीशन का इक्वेशन भी हम यूज करेंगे यहाँ पे, वी नॉट इक्वल्स टू वी प्लस ओमेगा आर, पर ओमेगा इज दिस वन. इसको हम पुट कर देंगे यहाँ पे आर. अब टी कितना है भाई, टी हमको यहाँ से मिल जाएगा, टी क्या होगा,
डी हो जाएगा वी बाय म्यू के जी. म्यू के जी पुट कर दिया हमने, कैलकुलेट करके वी मिल गया 2/7 वी नॉट. ऑप्शन डी करेक्ट हो रहा है यहाँ पे. और टी के इक्वेशन में पुट कर देंगे, कहाँ गया टी, ये वाले इक्वेशन में पुट कर देंगे वी का वैल्यू, हमको टाइम भी मिल जाएगा. सो ऑप्शन बी एंड ऑप्शन डी आर करेक्ट. कहाँ गया क्वेश्चन, ऑप्शन बी एंड ऑप्शन डी आर करेक्ट. एक और क्वेश्चन है लास्ट वाला. वर्क डन बाय काइनेटिक फ्रिक्शन ऑन द स्फीयर रिलेटिव टू द ग्राउंड इज डब्ल्यू जी एंड रिलेटिव टू द बेल्ट इज डब्ल्यू बी. विच ऑफ द फॉलोइंग आर करेक्ट एक्सप्रेशंस फॉर डब्ल्यू जी एंड डब्ल्यू बी. तो वर्क डन का फॉर्मूला हम लोगों को पता है, वर्क डन इज नथिंग बट चेंज इन काइनेटिक एनर्जी. तो बिफोर विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड ये था, आफ्टर विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड ये हो गया जब प्योर रोलिंग स्टार्ट करेगा. तो विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड पहले काइनेटिक एनर्जी क्या था, हाफ एम वी स्क्वायर. सॉरी, पहले काइनेटिक एनर्जी क्या था, जीरो. फाइनल काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, एक तो हाफ एम वी स्क्वायर प्लस हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, क्योंकि देयर इज अ रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी आल्सो. सो वी का वैल्यू पुट कर दो, ओमेगा का वैल्यू पुट कर दो. अच्छा भाई साहब, ओमेगा कहाँ से मिलेगा, वो याद है ना, वी नॉट इक्वल्स टू वी प्लस नो स्लिपिंग कंडीशन वाला इक्वेशन, वहाँ पे वी का वैल्यू पुट करके आप ओमेगा मिल जाएगा आपको. सो ओमेगा क्या हो रहा है यहाँ पे, 5v0/7r. सो ये वाला पुट कर दो, कैलकुलेट कर लो. वर्क डन ऑन द स्फीयर विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड इज 1/7 mv0 square, ऑप्शन ए. अब विथ रिस्पेक्ट टू बेल्ट भी निकालना है. अब बेल्ट के रिस्पेक्ट में इनिशियल काइनेटिक एनर्जी क्या था, अब देखो इनिशियली तो ये भाई रेस्ट में था, और इनिशियली बेल्ट के रिस्पेक्ट में इसका स्पीड क्या हो जाएगा, 0 - v0, दैट इज -v0. सो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी हो गया हाफ एम वी नॉट स्क्वायर. फाइनल में क्या रहेगा, देखो फाइनल में एक तो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी था वो ऑलरेडी है, और फाइनल में बेल्ट के रिस्पेक्ट में अगर तुम उसका लीनियर वेलोसिटी चेक करना चाहते हो, डेट विल बी v - v0, बिकॉज उसका फाइनल लीनियर वेलोसिटी क्या हो रहा है, v, बेल्ट के रिस्पेक्ट में होगा v - v0. सो v - v0 इज -5/7 v0. बेल्ट के रिस्पेक्ट में फाइनल रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, बेल्ट के रिस्पेक्ट में फाइनल लीनियर काइनेटिक एनर्जी. सो ये वाला पूरा फाइनल काइनेटिक एनर्जी माइनस इनिशियल काइनेटिक एनर्जी वैल्यू पुट कर दो. ओमेगा का पहले हम लोगों को मिल गया था वो 5v0/7r. कैलकुलेट करके फाइनल आंसर अपन लोगों का क्या है, -1/7 mv0 square, दैट इज ऑप्शन डी. सो एक है ऑप्शन ए और दूसरा है ऑप्शन डी. आई होप आप लोगों को अच्छा लगा हो ये वीडियो. अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और हैप्पी दिवाली टू एवरी वन ऑफ यू. टेक केयर, पीस.